بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه الذي لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن النبوة والرسالة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سامعین ذی وقار بزرگان دین علماء کرام اور نوجوان ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کو قائم کرنے کے بعد اس نظام کو چلانے کے لیے انسانوں کو پیدا فرمایا، پھر انسانوں کی اصلاح کے لیے ایک انبیاء کا سلسلہ شروع فرمایا جس کی ابتدا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے منصب نبوت عطا کیا، آپ کی وفات ہوئی تو وہ منصب آپ کی اولاد کے اندر منتقل ہوا۔ یہ انتقال کا سلسلہ چلتے ہوئے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ میں طوفان آیا، دنیا ختم ہونے کے قریب ہو گئی، چند انسان بچے، چند جانور بچے، چند پرندے بچے۔ اللہ نے اس دنیا کے نظام کو ان چند لوگوں، چند جانوروں اور چند پرندوں سے دوبارہ چلایا۔ جب دنیا کا نظام بھی دوبارہ چلا، اللہ نے نبوت کے سلسلے کا انتقال بھی دوبارہ ساتھ ساتھ چلایا۔ یہ سلسلہ چلتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کی دو شاخیں قائم ہوئیں، ایک کو بنو اسرائیل کہا جاتا ہے، ایک کو بنو اسماعیل کہا جاتا ہے۔ اللہ نے یہ سلسلہ بنو اسرائیل کے اندر منتقل کیا، تو یہ سلسلہ چلتے چلتے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچا۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو زندہ آسمانوں پر اٹھایا، تو پھر یہ سلسلہ دوسری شاخ بنو اسماعیل کے اندر چلا، اور چلتے چلتے میرے اور آپ کے پیارے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا۔ جو بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ یہ سلسلہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچا، اللہ نے اس سلسلے کا اختتام کا اعلان نہیں فرمایا، یہ سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تک بھی پہنچا، اللہ نے اختتام کا اعلان نہیں فرمایا، بلکہ اللہ نے یہ اعلان فرمایا کہ ثم قفینا علی آثارہم برسلنا، کہ ہم اور بھی بہت سارے رسول بھیجیں گے۔ لیکن جب یہ سلسلہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچا، پھر بھی اللہ نے اس سلسلے کا اختتام کا اعلان نہیں فرمایا، بلکہ اللہ نے اعلان یہ فرمایا کہ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَد، کہ اے عیسیٰ خوشخبری دے دو اپنی اس امت کو کہ تمہارے بعد انبیاء کا سلسلہ اختتام کو نہیں پہنچا، بلکہ ابھی بھی ایک رسول نے آنا ہے جس کا نام احمد ہوگا۔
फिर वो नबी आया जिसकी खुशखबरी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम देकर आसमानों पर चले गए, तो अल्लाह ने फिर ऐलान फरमाया और इख्तिताम का ऐलान फरमाया। अल्लाह ने फरमाया वलाकिर रसूल अल्लाह व खातमन नबीयीन, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल भी हैं और वो सिलसिला जो हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से चला था उस सिलसिले का इख्तिताम करने वाले भी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इन्न नबुव्वत व रिसालत कद इंकतअत, के नबुव्वत और रिसालत मुझ पर इख्तिताम को पहुंच चुकी, अब मेरे बाद ना कोई नबी आएगा ना कोई रसूल आएगा। दूसरी जगह इरशाद फरमाया अना खातमुन नबीयीन ला नबिया बादी, के मैं तमाम अंबिया में से आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद नबुव्वत का दरवाजा बंद हो चुका है। दूसरी जगह इरशाद फरमाया अना आखिरुल अंबियाई व अंतुम आखिरुल उमम, जितने अंबिया इस दुनिया में आए हैं उन तमाम अंबिया में से आखिरी मैं हूँ, जितनी उम्मतें इस दुनिया में आई हैं आखिरी उम्मत तुम हो। जब ये दो चीजें हम तक पहुंची कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, ये उम्मत आखिरी उम्मत है, तो हमने नतीजा ये निकाला कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं तो फिर आपकी ये उम्मत भी आखिरी उम्मत और आप पर नाजिल होने वाली किताब कुरान मजीद भी आखिरी किताब, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस उम्मत की इस्लाह के लिए जो दीन और शरीयत लेकर आए थे वो दीन और शरीयत भी आखिरी दीन और शरीयत है। और इसी बात को अकीदा खत्म नबूवत भी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, आप पर नाजिल होने वाली किताब कुरान मजीद आखिरी किताब, आप जो दीन लाए दीन और शरीयत आखिरी दीन और शरीयत, और ये उम्मत भी आखिरी उम्मत। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को जब ये खबर दी कि मैं आखिरी नबी हूँ, साथ ही ये बाखबर भी किया कि मेरे मनसबे नबूवत पर कई सारे लोग आएंगे डाका डालने की कोशिश करेंगे, तो इरशाद फरमाया इन्नहु सयकूनु फी उम्मती कज्जाबून सलासून कुल्लुहुम यज़अमु अन्नहु नबी व अना खातमुन नबीयीन ला नबिया बादी, कि मेरी उम्मत के लोगों मेरे बाद 30 झूठे लोग पैदा होंगे, उनमें से हर एक नबी होने का ऐलान करेगा, लेकिन याद रखो मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आने वाला। मैं और आप जानते हैं कि तारीख पढ़ने वाले हजरात भी जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम मुबारक गुजार रहे हैं। एक तरफ अस्वद अंसी नामी शख्स खड़ा हुआ, उसने नबूवत का ऐलान किया, दूसरी तरफ मुसैलमा कज़्ज़ाब खड़ा हुआ, उसने नबूवत का ऐलान किया। एक ने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहरों के नबी हैं, मैं देहातों का नबी हूँ। दूसरे ने कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े नबी हैं, मैं छोटा नबी हूँ। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से हजरत फिरोज देलवी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अस्वद अंसी को कत्ल करके आज के मुसलमानों तक ये पैगाम दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर कोई नबुव्वत का दावा करे उसका इलाज यही है कि उस नापाक वजूद से इस जमीन को पाक कर दिया जाए। सामीन जी वकार, दूसरी तरह मुसैलमा कज़्ज़ाब है, लश्कर तैयार होता है, रवाना होता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ ले जाते हैं। सैयदना सदीक अकबर रजी अल्लाह तआला मुसलमानों के पहले अमीरुल मोमिनीन और खलीफा बनते हैं, आप हुक्म जारी करते हैं, लश्कर रवाना होता है, जमामा का मैदान है, सहाबा इकराम सफों में हैं, जंग शुरू होती है, उस एक जंग के अंदर 1200 सहाबा इकराम शहीद होते हैं। एक तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 23 साला दौरे नबूवत है जिसके अंदर 259 सहाबा इकराम शहीद होते हैं, दूसरी तरफ एक जंग जो चंद दिनों की जंग है, उस एक चंद दिनों की जंग के अंदर 1200 सहाबा इकराम अपनी जानें पेश करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत तक अपना ये पैगाम पहुंचाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लोगों याद रखो, हम सहाबा तुम्हें ये पैगाम दे रहे हैं कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबुव्वत का ऐलान करे हमारा पैगाम ये है कि अपनी जानें पेश कर देना, लेकिन उसको नबी नहीं माने।
कि आप भी उस सहाबा के पैगाम को अपने दिलो दिमाग में नक्श करते हैं या नहीं, आप भी उस वादे का दोबारा इआदा करते हैं या नहीं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबुव्वत का ऐलान करे तो हम अपनी जानें पेश कर देंगे लेकिन उसको नबी नहीं मानेंगे। सामीन जी वकार, ये सिलसिला बढ़ते हुए आगे चला, बहुत सारे लोग आए, किसी ने इमाम महदी होने का ऐलान किया, किसी ने नबी होने का ऐलान किया, लेकिन वक्त के मुसलमानों ने डट कर उनका मुकाबला किया। ऐसे ऐसे लोग भी आए जिन्होंने नबुव्वत का ऐलान किया, बैतुल्लाह पर हमला किया, हजरे अस्वद को चुरा कर भी ले गए। ऐसे ऐसे लोग भी आए जिनको मानने वाले इस दुनिया के अंदर 400 साल तक मौजूद रहे, लेकिन मुसलमानों ने फिर भी उनका मुकाबला किया। यहां तक कि 1857 की जंग आजादी के बाद एक मलऊन शख्स मिर्जा गुलाम कादियानी खड़ा हुआ, जिसको मैं और आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के नाम से जानते हैं। यहाँ एक बात अर्ज करना चाहूंगा, मैं और आप जब भी उसका नाम लेते हैं मेरे और आपके दिलो दिमाग के अंदर सबसे पहली बात ये आती है कि मिर्जा गुलाम कादियानी वो शख्स है जिसने नबुव्वत का ऐलान किया था। लेकिन याद रखिए, उसने आते ही नबुव्वत का ऐलान नहीं किया, सबसे पहले उसने मुजद्दद होने का ऐलान किया, फिर इमाम महदी होने का ऐलान किया, फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होने का ऐलान किया, और फिर 1901 के अंदर उसने नबुव्वत का ऐलान किया। मुजद्दद उसे कहते हैं जो हर सदी के शुरू में आया करता है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए गए दीन पर अमल कराने के लिए आया करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भुलाई गई सुन्नतों पर अमल कराने के लिए आया करता है। मुजद्दद कभी नया दीन और शरीयत नहीं लेकर आया करता, मुजद्दद कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के खिलाफ अमल कराने के लिए नहीं आया करता। मिर्जा गुलाम कादियानी ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर अमल कराता है, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल कराता है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के खिलाफ एक नया दीन पेश करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के खिलाफ नई सुन्नतें पेश करता है, जिससे मालूम हुआ कि मिर्जा गुलाम कादियानी मुजद्दद नहीं था। उसका दूसरा दावा था इमाम महदी अलैहि रिजवान होने का। मेरा और आपका अकीदा यह है, हजरत इमाम महदी अलैहि रिजवान ने कियामत से पहले इस दुनिया में आना है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले आना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 अहादीस मुबारका इस बात पर दलालत कर रही हैं कि हजरत इमाम महदी अलैहि रिजवान आएंगे, मदीना में पैदा होंगे, मदीना से मक्का की तरफ हिजरत करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो मेरे खानदान में से होंगे, उनका नाम मेरे नाम पर होगा, उनके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर होगा। लेकिन मिर्जा गुलाम कादियानी में ये कोई निशानी नहीं पाई जाती, जिससे मालूम हुआ कि मिर्जा गुलाम कादियानी इमाम महदी अलैहि रिजवान नहीं। तीसरा दावा उसका हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होने का है। मेरा और आपका बुनियादी अकीदा है कि अगर हम उस अकीदे पर ईमान न लाएं, हम अगर उसका इनकार कर दें, मुसलमान नहीं रह सकते। वो अकीदा यह है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा आसमानों पर मौजूद हैं, क़यामत से पहले इस जमीन पर दमिश्क की जामे मस्जिद के मीनार पर तशरीफ लाएंगे, फरिश्तों के कंधों पर हाथ रखे हुए आएंगे, माँ के पेड़ से पैदा होकर नहीं आएंगे। मिर्जा गुलाम कादियानी आसमानों से नाजिल नहीं हुआ बल्कि माँ के पेट से आया था, जिससे मालूम हुआ कि मिर्जा गुलाम कादियानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नहीं। और फिर उसने नबुव्वत का ऐलान किया। नबी वो हुआ करता है जो अपनी 40 साल जिंदगी अपने दुश्मन के सामने रखकर पूछता है कि मैंने 40 साल तुम में गुजारे हैं, तुमने मुझे कैसा पाया है? तो दुश्मन भी जवाब देता है कि हमने आपको सादिक और अमीन पाया है। नबी वो हुआ करता है जो चांद की तरफ इशारा करे, एक उंगली का इशारा तो चांद दो टुकड़े हो जाया करता है। नबी वो हुआ करता है जो दरख्त की तरफ इशारा करे, दरख्त जमीन चीर कर नबी के कदमों में आ जाया करते हैं। नबी वो हुआ करता है जो पानी के बर्तन में अपना हाथ मुबारक रखे तो हाथ की पांचों उंगलियों से चश्मे जारी हो जाया करते हैं। नबी वो हुआ करता है, और नबी वो हुआ करता है
जिसकी एक एक दिन पर उसके मरने वाले फखर महसूस किया करते हैं, ना कि वो नबी जिसके मरने वाले उसकी एक दिन 10 साल 20 साल 40 साल जिंदगी पर गुफ्तगू करने को तैयार नहीं, वो नबी नहीं हुआ करता। सामीन ज़िवकार मिर्जा गुलाम कादियानी ने नबुव्वत का ऐलान किया, कई किताबें लिखे, तमाम अंबिया की उनके अंदर तोहीन की, कुरान मजीद की तोहीन की, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तोहीन की, सहाबा इकराम की तोहीन की, अहले बैत की तोहीन की। सामीन ज़िवकार अंबिया की तोहीन करते हुए वो कहता है, मैं आदम भी हूँ, मैं नूह भी हूँ, मैं मूसा भी हूँ। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुतालिक उसकी किताबों में ये बात मौजूद है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक शराबी आदमी थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नानियों के मुतालिक उसकी किताबों के अंदर ये बात मौजूद है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नानियें जिनाकार औरतें थीं। सामीन ज़िवकार सहाबा इकराम के मुतालिक बिलखसूस सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, इन दो हजरात के मुतालिक उनकी किताबों के अंदर आज भी ये बात मौजूद है कि ये दो हजरात मिर्जा गुलाम कादियानी के जूतों के तस्मे खोलने के लायक नहीं थे, नऊज़ु बिल्लाह। सामीन ज़िवकार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मनसब नबूवत पर कब्जा करते हुए मिर्जा गुलाम कादियानी का दावा यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नबी हैं, मैं भी नबी हूँ, नबूवत का दरवाजा आप पर बंद नहीं बल्कि मुझ पर बंद है। और फिर वो कहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी वही आई थी, मुझ पर भी वही आई है। गोया वो कहना ये चाहता है कि आप वही का दरवाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बंद नहीं हुआ बल्कि मुझ पर बंद हुआ है। मेरा और आपका बुनियादी अकीदा ये है कि अगर कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएगा तो नजात हासिल करेगा, जन्नत में दाखिल हो सकेगा। मिर्जा गुलाम कादियानी और उनके मानने वालों का अकीदा यह है कि दुनिया का कोई शख्स अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाता है, मिर्जा गुलाम कादियानी पर ईमान नहीं लाता, तो वो शख्स जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। बुनियादी अकैद हमारे उन पर मिर्जा गुलाम कादियानी हमला करता है। आज का नौजवान बिलखसूस स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाला नौजवान, उनको मिर्जाई आकर ये कहता है कि नौजवानों तुम और तुम्हारा मौलवी हमें काफिर कहता है, हम कलमा भी तुम्हारा पढ़ते हैं, हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीजीन भी कहते हैं, फिर भी हमें तुम काफिर कहते हो, तो ये वो दजल करते हैं। दजल की तारीफ यही है कि हक और बातिल को इस तरह मिला दिया जाए कि ना हक की पहचान हो सके ना बातिल की पहचान हो सके। मिर्जाई भी यही दजल करते हुए आज के नौजवान मुसलमान को धोखा देते हैं कि हम कलमा भी तुम्हारा पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन भी कहते हैं, फिर भी हमें काफिर कहते हो। याद रखो, जब भी दुनिया का कोई मिर्जाई कलमा पढ़ता है तो कलमे के अंदर मुहम्मद से मुराद कभी भी वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुराद नहीं लेता बल्कि मुहम्मद से मुराद मिर्जा गुलाम कादियानी को लेता है। और जब भी मिर्जाई खातमुन नबीजीन कहता है तो खातमुन नबीजीन से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं लेता बल्कि मिर्जा गुलाम कादियानी को लेता है। और हमारा नौजवान इसी धोखे में आकर मुझ पर और आप पर ये तान करता है कि तुम खामखा इनको काफिर कहते हो, कलमा भी पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीजीन भी मानते हैं। तो सामीन ज़िवकार मेरी और आप की ये जिम्मेदारी है कि इस नौजवान नस्ल तक इन बुनियादी अकैद की तालीम को पहुंचाना है। और बिलखसूस नौजवानों से अर्ज करना चाहूँगा और नौजवानों में से भी फिर बिलखसूस स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला नौजवान इन बुनियादी अकैद से लाइलम है, उसे नहीं पता कि अकीदा खत्म नबूवत क्या है, अकीदा हयात ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या है, अकीदा ज़हूर इमाम महदी अलैहि रिजवान क्या है। और मिर्जाई स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाकर इसी नौजवान को गुमराह कर रहा है और फिर हमारा नौजवान उनके धोखे का शिकार हो रहा है। अगर हम आज अपनी इस नौजवान नस्ल को नहीं बचाएंगे तो फिर कियामत के दिन इसी नौजवान नस्ल का हाथ होगा, हमारा गिरेबान होगा और यही नौजवान नस्ल
हमसे ये सवाल करेगी कि तुम्हें इन बुनियादी अकायद का इलम था, तुमने हम तक इस तालीम को क्यों नहीं पहुंचाया। आज तुम्हारी कमजोरी की वजह से हम जहन्नम में जा रहे हैं, तो उस दिन हम क्या मुंह दिखाएंगे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हमसे ये सवाल करें कि मिर्ज़ाई मेरी खत्म नबूवत पर डाका डाल रहे थे, अंबिया की तोहीन कर रहे थे, कुरान मजीद की तोहीन कर रहे थे, सहाबा इकराम की तोहीन कर रहे थे, और फिर मिर्ज़ाई इतनी मेहनत कर रहे थे कि मिर्ज़ाइयों के 3 साला बच्चे को ये इलम है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी उनके अकीदे के मुताबिक उनके लिए क्या है, और हमारा नौजवान 20 साल का नौजवान, 25 साल का नौजवान, 50 साल का बूढ़ा, 80 साल का बूढ़ा, उसे कोई इलम नहीं कि हयात ईसा अलैहि सलाम क्या चीज है। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने हमारे लिए अपने जिस्म पर पत्थर खाए, जिन्होंने हमारे लिए सारी सारी रात खड़े होकर हमारे लिए मगफरत की दुआएं की, जिन्होंने हमारे लिए इतने पत्थर खाए कि उनका खून बहाया गया, उन पर गंदगी के ढेर डाले गए, उस नबी के बावफा उम्मती होकर आज हमारा नौजवान इन बुनियादी अकायद से लाइलम है, और वो झूठे नबी को मानने वाले उसके मानने वाले भी झूठे, वो तो इतनी मेहनत करें अपनी नौजवान नस्ल तक कि उन्हें सब इलम हो और हमें इलम ना हो, तो मुजरिम हम हुए ना के वो झूठे होकर इतनी मेहनत करें, अगरचे जहन्नम में जाएंगे हम सच्चे होकर इतने गाफिल हों कि हमारा नौजवान कुछ भी इलम ना रखे। तो अगर कल कियामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे ये पूछा कि मेरी उम्मत के लोगों, मैंने तुम्हारे लिए क्या क्या किया, तुमने मेरे लिए क्या किया, तो उस दिन हम क्या जवाब दें। तो मेरे और आप पर यह फर्ज है कि नौजवानों को इस दलदल से निकालें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा उम्मती और सच्चा आशिक रसूल बनाएं, और फिर जब कियामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे सवाल करेंगे तो हम फख्र से हाथ खड़ा करके कह सकेंगे कि अल्लाह के रसूल, हमने ये जिम्मेदारी पूरी की थी। और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे खुश भी होंगे, हमारी शफात भी फरमाएंगे, हमें जाम कोसर भी पिलाएंगे, और फिर अपने साथ जन्नत में भी लेकर जाएंगे। क्या मुझसे वादा करते हैं कि इन मुख्तसर मारूजात पर अमल करने की कोशिश करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।